दो बिल्लियाँ जैक और मैग स्कूल के लिए जा रही थीं। हंसी खुशी स्कूल वो पहुंची। क्लास में पहुंचते ही टीचर उनको पढ़ा रही थी, लेकिन वो दोनों आपस में बातें कर रही थीं। एक दूसरे के साथ हंसी मजाक कर रही थीं। अचानक से टीचर ने उनको देख लिया और उनको डांटने लग गई। उनको क्लास से बाहर जाने के लिए बोला, लेकिन फिर उन्होंने सॉरी कर लिया, जिसकी वजह से उनके टीचर ने हंसी खुशी उनको क्लास में रहने दिया।